बना ली। बच्चों को हाईवे पे अगर बेल्ट ना लगाएं तो क्या तरीका है। जैसे अब ये बच्चा, अब इसको बेल्ट लगाने में दिक्कत आ रही है। ये फ्रंट से हमने बेल्ट लगाई तो ये प्रॉब्लम आती है, मुंह पे अड़ती है बेल्ट। तो उसका एक सलूशन है जो हाईवे पे बच्चों को बहुत ज़्यादा सेफ रखेगा। इस बेल्ट को ही लगे रहने दो और इसको यहाँ से ले जाके, पीछे से ले जाके सीट के जो एमरेस के से, और इसको यहाँ ले जाके थोड़ा सा और सीट को प्रेस कर दो इधर से। इसको नीचे दबा दो। अब इधर से भी लूज़ हो गई। हाँ। और बच्चे के आगे से भी नहीं आ रही है, ताकि इसके फेस पे और गर्दन पे इधर से कहीं से चुभे ना और कोई दिक्कत ना आए। और इसको अब लूज़ थोड़ा सा छोड़ देना ताकि बच्चा थोड़ा हिल डुल ले। और ये ही सिर्फ हाईवे पे ज़रूरी, सबसे ज़रूरी काम है। कृपया करके अगर बच्चा ना माने आगे बैठे तो ये काम ज़रूर करें। आगे ऐसे बेल्ट लगाएं, हल्का सा थोड़ा सा इसको लूज़ छोड़ दें। और अगर आपको लगे ज़्यादा लूज़ हो रही है तो इसको यहाँ से हल्का सा पीछे की तरफ से हल्का सा टाइट कर दें। ये हो गया। और अपनी सेफ जर्नी रखें। सीट बेल्ट सबसे पहले लगाएं। ओके, बाय बाय।